एक किसान के घर में एक गधा और एक कुत्ता रहते थे। कुत्ता घर की रखवाली करता और गधा बोझ ढोता। एक रात चोर आए। कुत्ता चुपचाप पड़ा रहा क्योंकि मालिक ने उसे पहले ही डांटा था। गधे ने सोचा, अगर मैं आवाज नहीं करूंगा तो मालिक को नुकसान हो जाएगा। वो जोर जोर से रेंकने लगा। मालिक जाग गया, चोर भाग गए, मगर मालिक को गधे की हरकत बेवकूफी लगी। उसने गधे को डांट दिया, सीख, जो काम जिसको करना है वही करे। हर जगह टांग अड़ाना समझदारी नहीं होती।